उत्तर दिया, शायद मेरी चोंच का पानी इस आग को ना बुझा पाए, लेकिन जब एक दिन यह आग बुझ जाएगी तो मेरा नाम उन लोगों में होगा जिन्होंने इसे बुझाने की कोशिश की, ना कि उन लोगों में जो बस खड़े होकर तमाशा देख रहे थे। चिड़िया की ये बात सुनकर उन जानवरों को शर्म महसूस हुई और वे भी आग बुझाने के प्रयास में जुट गए। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि चाहे आपकी कद काठी छोटी हो, लेकिन आपके इरादे और प्रयास हमेशा ऊंचे होने चाहिए। छोटा सा योगदान भी बड़ी समस्याओं का समाधान करने में अहम हो सकता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आप तमाशबीन ना बने, बल्कि समस्या के समाधान का हिस्सा बने।